अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम अनबॉक्स और रिव्यू करेंगे जून 2021 का ग्लॉसी बॉक्स। ग्लॉसी बॉक्स एक ब्यूटी बॉक्स सब्सक्रिप्शन कंपनी है जिसकी कॉस्ट £13.25 पर मंथ है इंक्लूडिंग डिलीवरी। और ये आपको डिफरेंट ब्यूटी सब्सक्रिप्शन भी ऑफर करते हैं लाइक 3 मंथ्स, 6 मंथ्स एंड 12 मंथ्स। और जितनी लंबी आपकी सब्सक्रिप्शन होगी उतना आप लेस पे करेंगे। जैसे मेरी 12 मंथ्स की सब्सक्रिप्शन है और मैं £11.75 पे करती हूँ इंस्टेड ऑफ £13.25। और इसमें आपको मंथली 5 ब्यूटी ट्रीट्स मिलती हैं लाइक जिसमें हेयर केयर, नेल केयर, स्किन केयर और मेकअप और समटाइम्स मेकअप टूल्स भी होते हैं। तो आई थिंक इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है। अगर कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं नेक्स्ट टाइम उसके लिए वीडियो बना लूँगी। तो देखते हैं कि जून के बॉक्स में हमें कौन से प्रोडक्ट्स आए हैं। ओपन करते हैं। ये इनका क्लासिकल ओरिजिनल बॉक्स है। वैसे इनके लिमिटेड एडिशन बॉक्सेस भी आते रहते हैं। लास्ट मंथ इनका बॉक्स की थीम बहुत प्यारी थी और बहुत ही प्यारा इनका बॉक्स था। ये कुछ वाउचर्स हैं, ओपन करते हैं। ये प्रोडक्ट कार्ड है, इसमें प्रोडक्ट्स की सारी डिटेल्स होती हैं और उनकी क्या वर्थ है वो भी मेंशन होती है। इस मंथ की थीम है ड्रीमिंग ऑफ पैराडाइज। तो इस मंथ के बारे में थोड़ा सा रीड करते हैं। हे ग्लॉसेस, समर रिक्वायर्स ब्यूटी प्रोडक्ट्स दैट कैन एफर्टलेसली take you from pool to party, so we have made sure our June Dreaming of Paradise glossy box features just that. Inside this month's box you will discover all you could need to look and feel gorgeous whatever the sunny days have you doing. तो ओपन करके देखते हैं। इस दफ़ा तो काफ़ी फुली पैक्ड लग रहा है। तो एक एक करके चेक करते हैं प्रोडक्ट्स वन बाय वन। फर्स्ट प्रोडक्ट है बेटिस्ट ड्राई शैम्पू, इंस्टेंट हेयर रिफ्रेश इन ब्लश फ्लर्टी फ्लोरल, रिफ्रेशेस हेयर विदाउट ड्राइंग आउट। और ये 50 ml स्प्रे है। इसको आपने यूज़ करना है तो इसको आपने अपनी रूट्स में स्प्रे करना है। पहले इसको शेक करना है, बाद में इसको अपनी रूट्स में आपने स्प्रे करना है और ब्रश कर लेना है और 30 सेंटीमीटर अवे रख कर आपने इसको रूट्स में स्प्रे करना है। और ये बहुत ही ज़बरदस्त हैंडी प्रोडक्ट है कि आप अगर कहीं जाना हो और आपके पास टाइम ना हो और आपके हेयर वॉश करने वाले हों तो आप इसको स्प्रे करें और आपके हेयर बिल्कुल रिफ़्रेश हो जाते हैं। मैं पहले भी 1-2 ये यूज़ कर चुकी हूँ, ये बहुत ज़बरदस्त है। और इसकी कॉस्ट चेक करते हैं कितनी है। बेटिस्ट ये डीलक्स मिनी है, ये डीलक्स मिनी प्रोडक्ट है और इसकी कॉस्ट है £1.60। तो ये 50 ml है। और अब ड्राई शैम्पू ब्लश, अ burst from the scan of magic removes oil effectively to leave your tresses feeling fabulous with an aroma of romantic rose notes and flirty feminine scent of lily, peony and freesia. This blush dry shampoo will give your hair a new lease of life बिटवीन वॉशेस। हाँ जी, तो जब आप वॉश नहीं कर सकें तो आप ये ड्राई हेयर शैम्पू यूज़ करें तो आप बिल्कुल जो है ना रेडी टू गो हैं। अब चलते हैं जी सेकंड प्रोडक्ट की तरफ। सेकंड प्रोडक्ट जो है वो हमें लास्ट मंथ स्नीक पीक में आया था, जो कि है निप प्लस फैब इल्यूमिनेट विटामिन सी स्क्रब फिक्स exfoliant vitamin C exfoliating vitamin C scrub to polish and illuminate the skin's surface। तो ये 75 ml है। इसके बारे में थोड़ा सा रीड करते हैं।
energizing and illuminating. This exfoliating scrub is infused with vitamin C, coffee seed extract, and coconut oil to effectively cleanse, nourish, and renew your skin. These key ingredients also aid in reducing the appearance of fine lines and wrinkles and softening your complexion. और इसकी RRP है £12.95। और बेस्ट टिप ये है कि इसको आप अपनी डैम्प स्किन पर यूज़ करें, डैम्प और क्लीन स्किन पर यूज़ करें। लाइक पहले फेस वॉश कर लें और उसके बाद इसको यूज़ करें तो अच्छे रिज़ल्ट आएंगे। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त सा प्रोडक्ट है, इंशाल्लाह ज़रूर यूज़ करेंगे। ये हो गया जी सेकंड प्रोडक्ट। अभी तक तो मैं हैप्पी जा रही हूँ, देखते हैं कि ये बॉक्स कैसा रहता है। और थर्ड प्रोडक्ट है उई चेरी। पहली दफ़ा पढ़ा ये मैंने इस ब्रांड का। ओके, द ब्यूटी क्रॉप। अच्छा, ये द ब्यूटी क्रॉप का है ये, और इसका नाम है उई चेरी। ये क्या है? ये है pH चेंजिंग हाइड्रेटिंग लिप ऑयल। ओके, तो ये कलर चेंज करता है, शायद ये लिप ऑयल है। इसके बारे में थोड़ा रीड कर लेते हैं और बाद में मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। द ब्यूटी क्रॉप ओई चेरी लिप ऑयल सेक्रूब्ल्यू So for gorgeously kissable lips, look no further. This non-sticky moisture rich lip treatment will gloriously enhance your pouts' natural color whilst making your lips super smooth. Enriched with a lip-loving cherry oil blend, your lips are sure to be kept unbelievably soft and nourished day to night. और इसकी RRP है £13। ओके, तो ओपन करके देखते हैं। सो ये है जी, इसकी पैकेजिंग बहुत ही ज़्यादा क्यूट है। ये देखिए, चेरी है इसकी लिड पर, बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। रियली लाइक इट। इसकी टिप ये है कि अगर आप पहले टिंट यूज़ कर लें लिप्स पे और उसके बाद इसको अप्लाई करें तो ये बहुत ही ज़बरदस्त सी लुक देगा। तो इसको ओपन करके देखते हैं, क्योंकि मैं जितने भी लिप प्रोडक्ट्स आते हैं मैं ज़रूर यूज़ करती हूँ हर दफ़ा। तो मैं इसको ओपन करके देखती हूँ। लिप ऑयल्स बहुत ही ज़बरदस्त लगते हैं ना। ये स्लाइटली टिंटेड भी है, आप देख सकते हैं, थोड़ा सा पिंकिश सा इसका है। ओके, तो देखते हैं कि अगर ये कलर चेंज करता है कि नहीं। हल्का हल्का तो लग रहा है कि कलर चेंज हो रहा है। सो फोर्थ प्रोडक्ट है मिशेल एंड पीच का इंग्लिश ग्रोअर्स इंग्लिश लीफ बॉडी ऑयल। ओके जी, ये तो है मिशेल एंड पीच का बॉडी ऑयल जो कि है 50 ml और blended with almond oil and vitamin E. This body oil leaves skin soft and scented. Okay, तो इसकी directions हैं: apply a small quantity to skin and massage gently. Okay, तो इसके बारे में भी थोड़ा सा रीड करते हैं और इसकी वर्थ भी चेक करते हैं कि कितनी है। So Michelin Peach English Leaf Body Oil containing almond oil and vitamin E. This nourishing body oil leaves the skin feeling soft and scented. Okay, so इसकी RRP है £23। एक्सपेंसिव। 50 ml है ये और इसकी RRP £23 है। और इसके लिए टिप है कि इसको आप यूज़ करें पेयर विद द इंग्लिश लीफ डी टॉयलेट फॉर अ सेंट दैट लास्ट। ओके, तो इसकी अपनी जो सेंट है, परफ्यूम भी इनकी होती है ना, तो इनके अगर वो परफ्यूम के साथ ये ऑयल यूज़ करें तो ये काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग होगा। और मेरे पास इसकी छोटी सी परफ्यूम भी मिनी पड़ी हुई है, तो इंशाल्लाह इसके साथ मैं ये यूज़ करूँगी और देखूँगी कैसा रहता है। और मैंने एक और इसकी टिप देखी थी कि इसको आप बाथ में भी यूज़ कर सकते हैं। इसके फ्यू ड्रॉप्स आप बाथ में डालें और बाथ ले लें। सो ये था जी फोर्थ प्रोडक्ट। फिफ्थ प्रोडक्ट की तरफ चलते हैं। फिफ्थ प्रोडक्ट है
Dermatological Cetraben Cream. SLS and paraben free #1 prescribed emollient cream in the UK for problematic dry, sensitive और eczema prone skin. तो ये 30 ग्राम्स है और इसकी डायरेक्शंस हैं यूज़ करने की. पहले आप हैंड वॉश कर लें, फिर ड्राई करें और सेंसिटिव और ड्राई स्किन पे इसको अप्लाई करें अपने बालों की ग्रोथ की तरफ, जिधर बालों की डायरेक्शंस हैं उस साइड को. तो मेरे काफ़ी हैंड्स जो ड्राई हुए हैं. ये बहुत अच्छे टाइम पर आ गया है. मुझे भी ऐसे लग रहा है हैंड्स काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं. तो बहुत ज़बरदस्त टाइम पे आ गया. मैं इंशाल्लाह इसको यूज़ करूँगी और इसका फ़ीडबैक, अगर ये इसने काम किया तो इसका फ़ीडबैक जो है वो मैं इसका रिव्यू करूँगी अपने इंस्टाग्राम पे, जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगी. अगर आप चाहें तो मुझे उधर फॉलो कर सकते हैं. सो इसके बारे में थोड़ा सा रीड करते हैं. Cetraben cream, dreaming of super soft hydrated skin this summer. Soothe, hydrate and repair dry skin with Cetraben cream, a smoothing formula that helps protect against irritants and lock in moisture. This cream is ideal for those whose skin is in need of an extra moisture boost, as well as being suitable for those with eczema prone skin. Okay, तो इसकी वर्थ है £2.99. ओके, तो ये अच्छी है, मतलब इतनी महंगी भी नहीं है, यूज़ कर सकते हैं. ओके, तो इसकी टिप यही है कि आप अगर इसको शावर के बाद फ़ौरन बाद ही यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा आपकी ड्राई स्किन के लिए. तो ये थी जी 5th प्रोडक्ट. और हमें इस मंथ एक एक्स्ट्रा ट्रीट भी आई है जो कि है ऑफ हैरोगेट की तरफ से. दीज आर कॉफ़ी बैग्स. ओपन करते हैं. ब्रू फॉर 2 minutes एंड गिव अ रियली गुड स्क्वीज. वर्क्स जस्ट लाइक अ टी बैग बट फॉर ग्राउंड कॉफ़ी. ओके, तो ये 2 टी बैग्स हैं. एक है रिच इटालियन कॉफ़ी बैग रोस्ट 4 प्रॉपर कॉफ़ी मेड ईजी. ओके, और सेकंड है जी हॉट लावा जावा कॉफ़ी बैग, और इसमें और भी फ्लेवर्स हैं इनके. ओके, साथ ये वाउचर भी है जो कि 50p ऑफ का है. तो कॉफ़ी बैग्स, व्हाई डिडंट वी थिंक ऑफ देम बिफोर. ओके, तो ये है जी एक्स्ट्रा ट्रीट. ओके, तो ये था जी जून का बॉक्स. अब कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सी चीज़ अच्छी लगी और क्या आपका ख्याल है इस बॉक्स के बारे में. और मेरे लिए तो ये अब तक का बेस्ट बॉक्स था. तो यही थी जी मेरी आज की वीडियो. अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें. एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. अल्लाह हाफिज़.